बूंदी जिले राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय नया गांव के प्रधानाध्यापक, राजस्थान शिक्षक संघ, पंचायती राज कर्मचारी, इंदरगढ़ लाखेरी शिक्षक संघ की बुलंद आवाज आज सेवानिवृत्त होने पर विदाई समारोह का आयोजन हुआ। प्रथम दृश्य सरस्वती तस्वीर माला अर्पित कर दीप प्रज्वलित किया गया। कार्यक्रम का संचालन हरिओम जोशी ने किया। प्रधानाध्यापक को माला साफा बांधकर विदाई दी गई। सेवानिवृत्त प्रधानाध्यापक घनश्याम मीणा ने अपने कार्य पर प्रकाश डालते हुए अपने राजकीय कुछ बोले, पिछले यादों को स्टाफ विद्यार्थी के सामने तरोताजा किया। नया गांव स्कूल स्टाफ हरिओम जोशी, मंजू बाला, सत्यनारायण, रमेश कुमार, गिरिजा कुमारी आदि ने माला पहनाकर साफा बांधकर स्वागत किया, शुभकामनाएं दी।